हेलो भाई लोग। ये देखिए होंडा साइन। जिसके पास भी अगर ये बाइक हो उसके इस लॉक किट में ये देखिए, इधर से दिखाते हैं। इधर से ये इतना देखिए हिल रहा है ना। ऐसे अगर प्ले हो तो कैसे सही करें, आगे का प्रोसीजर आगे का जो है हम आपको करके बताते हैं, दिखाते। देखिए पूरा बाइक मैंने आगे से खोल दिया है। अगर आपके बाइक में भी ये दिक्कत हो तो ये ऐसे करें तो ये सही हो जाएगा। तो मैंने पूरा आगे का पूरा वाइजर खोल दिया है कि भाई लोग बड़े मुश्किल से किसी तरह मैंने फिट किया है इसको। ये था ढक्कन एक ठो, देखिए कितना अच्छा दिख रहा है यहाँ से। इसके लिए मुझे पूरा इसका ये आगे का वाइजर खोलना पड़ गया। ये देखिए, ऐसे देखिए थोड़ा इधर से मान के चलिए आधे घंटे की मेहनत के बाद ये जाके थोड़ा अब जाके बैठा। देखिए वाइजर एकदम नहीं हिल रहा है, एकदम जैसे कहना चाहिए। तो पहले चलता था तो ये अक्सर होंडा साइन की जो बाइकें हैं उसमें ये दिक्कत आती है। अब आपका भाई कब से मेहनत कर रहा है आधे घंटे से। देखिए पूरा ये सब खोल दिए हैं, आगे का ये सही मीटर सब। एक और मेन चीज़ ये देखिए, इसका जो LED हेडलाइट लगाए हैं और देख लीजिए नाइट आई का ओरिजिनल है, ऐसे आपको दिख रहा होगा। ये नाइट आई का ओरिजिनल हेडलाइट है। पूरा ओके होने के बाद तब बताते हैं आपसे क्या इसका रिजल्ट आता है। देखिए हमारे पास जो टूल है ये सब अगर आपके पास होना चाहिए। फाइनली इसका मीटर देखिए, मीटर कंसोल इसका बैठा दिए हैं बढ़िया से, आप लोग को दिख ही रहा होगा। और एकदम हिल नहीं रहा है, पहले ढक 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 हिलता था, अब नहीं हिल रहा एकदम भी। ये देखिए पहले हिलता था लेकिन अब नहीं हिल रहा है। चलिए अब मिलते हैं पूरा गाड़ी कंप्लीट होने के बाद आपसे। कमेंट में बताइएगा कैसा लगा आपको वीडियो। हाँ एक तो ये थोड़ा सा नॉलेज के लिए हम बताए हैं, क्योंकि अक्सर 99% होंडा साइन बाइकों में ये दिक्कतें आती हैं। मेजर यही दिक्कत आता था। ये देखिए ये जो हमने लगाया है, एक ढक्कन कोई भी ले सकते हैं, लेके ऐसे लगाएंगे तो ये रबर टूट जाएगा। इसीलिए मैंने इसको पूरा खोल के बढ़िया से बैठाया है। देख लीजिए दिखने में भी थोड़ा अच्छा लग रहा है, रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन। देखिए फाइनली लुक इसका ऐसे आ गया कसने उसने के बाद सब कुछ। चलिए देखते हैं हमारा जुगाड़ कितना सक्सेस है, और देखते हैं कि गड्ढे में ये कितना हिलता उल्टा है कि नहीं है, सही है या कि फिर हिलता है उस तरह पहले की तरह। देखते हैं राइड में। हेलो भाई लोग, क्या हाल चाल। आई होप सब लोग बढ़िया होंगे। आपका भाई सतीश भी बढ़िया है, मस्त है, स्वस्थ है। आपका स्वागत है मेरे एक नए मोटो ब्लॉग में। चलिए मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। और मेरा ब्लॉगिंग का ये मोटो था कि आज अभी कुछ देर पहले मैंने आपको दिखाया अपने बाइक का ये वाइजर में जो ये लगाया जाता है, इससे रिलेटेड कुछ काम किए हैं छोटा मोटा। जैसे मेजर्स हम सब मान के चलिए आप लोग 80% बाइक में, ये होंडा साइन की जो बाइकें हैं इसमें 80% बाइकों में ये दिक्कत आती है। ये दिक्कत आती है मतलब उस बाइकों में अभी जो BS6 बाइकें आ रही हैं उनका तो फ़िलहाल बता नहीं पाएंगे, क्योंकि मेरे पास BS6 बाइक नहीं है। मेरे पास यही BS3 मॉडल होंडा साइन है। इसी से हम अपना ब्लॉगिंग करते हैं। और इसके बारे में बताना था आप लोगों से कि
अब जब से ये छोटा सा हमने भी ये जुगाड़, इसको जुगाड़ ही कहेंगे, छोटा सा जो जुगाड़ किए हैं बाइक में, तो फ़िलहाल एक बार और किए थे, बढ़िया था। लेकिन अगर आप लोगों को करना हो तो ये कर सकते हैं, अगर आप लोगों के पास ये बाइक हो तो। क्योंकि मेजर प्रॉब्लम इसमें यही आता है, वाइजर जो है ये आगे का ये पूरा हिलता है धक धक धक। अब देखिए कितनों भी हचका पड़ रहा है चाहे कुछ भी, ये 1% भी हिले डुल नहीं रहा है। बस यही मेन मोटो था आप लोगों से शेयर करने के लिए। मैंने सोचा आप लोगों को भी बता दें, अगर आप लोगों के पास भी होंडा शाइन बाइक हो तो अपने हाथ से आप लोग स्वयं कर सकते हैं। क्योंकि अगर मैकेनिक के पास जाएंगे तो छोटी मोटी चीज़ें वो 3-5 बतियाते हैं, सब छोटा मोटा चीज़ वो लोग नहीं करना चाहते हैं। इसीलिए अपने हाथ से ही एक पिलास, एक पेचकस वो हो तो आपका हो जाएगा। चलिए भाई लोग, मिलते हैं आपसे एक फिर नए मोटो ब्लॉग में।